कुछ कदम चलते ही वह बेदम हो जाते हैं। उनका जीवन कुछ मीटर के दायरों में ही सीमित है। हर एक सांस अस्तित्व की लड़ाई बन जाती है। आज भारत में लाखों लोग इस हालत में जी रहे हैं। जो लोग मारे गए वे भाग्यशाली थे। ये सभी एक घातक बीमारी के शिकार हैं। व्यवसाय के कारण होने वाली इस जानलेवा बीमारी का नाम है सिलिकोसिस। ये रोग भारत में कई निर्दोष युवा श्रमिकों की जान ले चुका है। सिलिकोसिस एक फेफड़ों की बीमारी है जो उन श्रमिकों को प्रभावित करती है जो सिलिका धूल के संपर्क में आते हैं। जैसे ही कर्मचारी धूल भरी हवा में सांस लेते हैं, सिलिका के सूक्ष्म कण उनके फेफड़ों में स्थायी रूप से बस जाते हैं। हर रोज ऐसे घातक वातावरण में काम करने से धीरे धीरे श्रमिक बीमारी का शिकार हो जाता है। यदि बीमारी एक निश्चित स्तर पर पहुंचने के बाद मजदूर काम करना बंद कर भी दे तो फेफड़ों में धूल के कारण बीमारी बढ़ती रहती है। फेफड़े धीरे धीरे कमजोर होते हैं और स्वाभाविक रूप से कार्य करने में विफल होते हैं। अंत में इसी वजह से मजदूर की जान चली जाती है। जिन उद्योगों में सिलिका की धूल की मात्रा ज्यादा होती है वे हैं क्वार्ट्ज या सिलिका पत्थर पीसने की इकाई, सिरामिक इकाई, भवन निर्माण, फाउंड्री, पत्थर की नक्काशी, भट्टी की ईंट का उत्पादन, कांच उत्पादन, सीमेंट के कारखाने, गोमेद पत्थर का काम, बिजली पैदा करने वाले थर्मल पावर प्लांट और खनन। इन व्यवसायों में काम करने वाले श्रमिकों में सिलिकोसिस बीमारी लगने का खतरा अधिक होता है। सिलिकोसिस खतरनाक है क्योंकि प्रारंभिक अवस्था में इस बीमारी के कोई संकेत नहीं मिलते। रोगी निदान के लिए डॉक्टर के पास नहीं जाता और जब लक्षण दिखाई देते हैं तब बहुत देर हो चुकी होती है। खांसी, बुखार, सीने में दर्द ऐसी समस्याएं सिलिकोसिस के लक्षण हैं। सिलिकोसिस के रोगी का सही निदान अक्सर नहीं किया जाता है। The kind of opacities that we see on X-rays in silicosis, they are quite similar to those that we encounter in patients suffering from tuberculosis. So many of the times what happens that these radiological opacities, they are being confused with tuberculosis. So many of the times the diagnosis gets delayed. एक मेहनती मजदूर से मरीज बनने की प्रक्रिया अनजाने में चलती है। जैसे जैसे रोगी के फेफड़े कमजोर होते जाते हैं, उनकी प्रतिरक्षा प्रणाली कमजोर होती जाती है और वे टीबी जैसे संक्रामक रोगों की चपेट में आ सकते हैं। सिलिका के संपर्क में आने वाले व्यक्ति को टीबी होने की संभावना चौगुनी हो जाती है। वडोदरा से केवल 80 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है खंभात। खंभात गुजरात का प्राचीन बंदरगाह शहर है। यह अपने शिल्प कौशल के लिए जाना जाता है। गोमेद एक आकर्षक पत्थर है। इसका लंबे और समृद्ध जीवन का ज्योतिषीय महत्व है। लेकिन क्या आप जानते हैं उस मजदूर का क्या होता है जो इस पत्थर को तराशते हैं और रूप देते हैं? खंभात के पास शकरपुर में ऐसे दृश्य आम हैं। ये अकीक मजदूर हैं जो अकीक पत्थर को तराश रहे हैं। चमकाने और आकार देने की यह प्रक्रिया कई वर्षों से समान है, लेकिन ये प्रक्रिया मजदूर को
सिलिका के कणों के सीधे संपर्क में आने का कारण भी बन सकती हैं। सिलिका की धूल के संपर्क में आने से कई मजदूर सिलिकोसिस का शिकार हो जाते हैं। शकरपुर में लगभग हर घर में परिवार के 1 या 2 सदस्य सिलिकोसिस के शिकार पाए जाते हैं। ऐसे मामले भी हैं जहां सिलिकोसिस के बारे में ज्ञान और जागरूकता की कमी के कारण पूरे परिवारों का सफाया हो गया है। जब मैं शादी करके यहाँ आई तो मैंने बहुत लोगों को यानी मैंने मरते देखा है, ऐसी तरह से मरते देखा है ना कि उनको खून पड़ता था। जो भी किसी सिलिकोसिस वाले थे, जितने भी पीड़ित, तो उनको बहुत खून पड़ता और ऐसी उनकी मौत हुई है ना कि हमसे देखा नहीं जाता था। जब सिलिका की धूल हवा में फैल जाती है तब उन व्यक्तियों पर भी बैठ जाती है जो कार्यस्थल के आसपास में होते हैं। सिलिकोसिस का रोगी एक जिंदा लाश के समान है। सिलिकोसिस का अक्सर टीबी समझकर इलाज किया जाता है। टीबी के इलाज से कोई राहत न मिलने से मरीज की हालत और बिगड़ती है। तो क्या सिलिकोसिस का निदान करना मुश्किल है? The first thing is the history that patient has been exposed to silica dust. First we have to look into that part. Once we come to know that there is a history of exposure to silica dust, then the most important investigation is chest x-ray. Chest x-ray is something which tells us, because there is a very typical radiological patterns which suggests silicosis in those patients who are exposed to silica dust. जब एक मरीज के व्यावसायिक इतिहास के साथ एक एक्सरे सिलिकोसिस का निदान करने के लिए पर्याप्त है, फिर क्यों सिलिकोसिस पीड़ितों के कोई विश्वसनीय आंकड़े नहीं हैं? Why we don't have data? The root cause is we don't diagnose. And even if we are diagnosing, the medical officers or medical practitioners are not notifying it to the government authority, and therefore reliable data is not generated. Diagnosis is not done for various reasons, because of lack of awareness among workers, lack of awareness and knowledge among the doctors, and to some extent because it is a political issue. It is a conflict prone area, and some may like to be away from this conflict. પાટિયા ઉપર મણી બને, લોહી બને, ગિલોડા બને, गोल एटम बद्दी बने। मुस्तफ़ा गुलभाई जैसे मरीज को तो ये पता भी नहीं है कि उन्हें क्या बीमारी है। મને આ ભાઈ અમુક જણા કહે છે સિલિકોસ છે, અમુક જણા કહે છે ટીબી છે, કોઈ સાચું બતલાડતા નથી। આપણે આ શકરપુર કઈ સત્તા આપી? એ તઈ મને સિલિકોસનું બતલાડ્યું। સરકારી દવાખાનામાં કહે છે તમને સિલિકોસ છે જ નહીં, ને મેં 40 વર્ષ કામ કરેલું છે જૂનું। तो इस समस्या का हल क्या है? As far as the diseases like silicosis are concerned, prevention is always better than cure, because as I mentioned earlier, this is not a curable disease. It's a permanent damage, not a reversible kind of a thing. So prevention is more important. रोकथाम इलाज से बेहतर है, लेकिन ये कहना आसान है, करना मुश्किल है। सिलिकोसिस लाइलाज है, लेकिन ये रोकी जा सकने वाली बीमारी है। सरकार ने ऐसी मशीनें उपलब्ध कराई जो सिलिका धूल को कम करने का दावा करती थी, लेकिन क्या ये प्रभावी थी? ના એવું તો કશું નથી સાહેબ, કઈ એવું મશીન છે આપેલું મશીન એ પણ ફેલ ગયા। સરકારે આપેલા મશીન પણ એ ફેલ ગયા મશીનો। જે મશીન ઉપર કામ કરતા હતા એમને પણ એ બીમારી લાગી। सिलिकोसिस न केवल पीड़ित को प्रभावित करता है, बल्कि परिवार के अन्य सदस्यों को भी प्रभावित करता है। एक गरीब परिवार इलाज के खर्च को पूरा करने में असमर्थ होता है। अक्सर अपनी जमीन बेचने, अपनी बचत खर्च करने
या कर्ज लेने के लिए मजबूर हो जाता है। धीरे धीरे रिश्तेदारों से उन्हें मिलने वाला सहारा बंद हो जाता है और परिवार को अपनी लड़ाई अकेले लड़नी पड़ती है। ऐसे समय में परिवार के सदस्य शोषण का शिकार हो जाते हैं। રસ્તામાં ઊભા રાખીને પૂછે, એવું એવું બોલે તો એક વખત તોય મેં એક ભાઈને તો મેં કહી દીધું કે મેં કહું ભાઈ મારે ઘરમાં તકલીફ છે, તને કંઈથી ખબર છે કે મને તકલીફ છે? મને કશું તકલીફ નહીં, કેમ કે મને તો તકલીફ બહુ હતી, પણ સામેવાળાને તો આપણે મજબૂરી ના બતાવે કેમ કે કોઈ ફાયદો ઉઠાઈ જાય. એટલે મેં કહ્યું કે ભાઈ મને તકલીફ છે અને મારી મજબૂરી હું જાણું છું, તારે મારી મજબૂરીનું કંઈ પ્રશ્ન ઉઠાવવાની જરૂર નહીં, હું મારા ઘરનું ચલાવી લઈશ ને મારે તાર ઘેર આવું. તો કે એ લાલુભાઈ મારા ભાઈબંધ હતા, મને બધી ખબર છે ને આમને તેમ. તે વખતે હું જવાન હતી એટલે લોકો અમુક અમુક એવી વાતો કરે. તો મેં કહ્યું કે ભાઈ જો તું આવી રીતે મને રસ્તામાં ના ઊભી રાખીશ, મારે કાંઈ કોઈની જરૂર નહીં. कई मामलों में रोजगार के अवसरों की कमी के कारण श्रमिकों को उसी व्यवसाय में जुड़ना पड़ता है जिस व्यवसाय ने उनके परिवार के सदस्यों को ही बर्बाद कर दिया है। तो वो कोई भी काम उसको मिलता नहीं है, तो घर के बैठ के यही काम उसके लिए खंबात में ये काम के सिवा कोई काम भी नहीं है। खंबात में इतनी बेकारी है ना कि औरतें यूँ कहती हैं कि अब मरने से तो अच्छा है ना, भूखे मरने से तो अच्छा है ना कि काम करके मरे। यदि कोई नौजवान एक अकीक श्रमिक होता है तो कोई भी परिवार विवाह के लिए राजी नहीं होता। सिलिकोसिस के रोगी का जीवन नर्क की पीड़ा की तरह होता है। सिकंदर अन्य श्रमिकों की तरह पत्थर को आकार देने के काम में शामिल हुआ था। 20 साल तक एक गोमेद मशीन पर काम करने के बाद उसे सिलिकोसिस हुआ। उसका जीवन ऑक्सीजन सिलेंडर से जुड़ा रहता है, तब भी जब उसे शौचालय जाना होता है। नहीं એટલે ફ્રેશ લાગે નહીં બી નહીં કરાતું. ત્રીજે દિવસ આ બોટલમાં લાવવી જ પડે. એક દિવસના 100 રૂપિયા મારે જીવવાનો ખર્ચ. વધુ બોલાય નહીં. પહેલાં ચલીને જાવ તો ચલાતું નહીં. આ બહાર નીકળે બેસાડ્યો, બાકી ચલાવતું નહીં, તરત હોફી જવાય. બેઠા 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 સાહેબ. ટોયલેટ તો અહીંયા ઘરમાં છે? હા, ઘરમાં પાઇપ લઈને જ જવાનું, એક જણને બહાર ઊભા રાખવાનો, ઓક્સિજન નહીં કાઢવાનું. ઓક્સિજન નીકળતો જ નહીં ટૂંકમાં. ઓક્સિજન કાઢવું એટલે ઢીલો ઢ. अफसोस की बात है कि कुछ ही दिनों के बाद सिकंदर सिलिकोसिस के खिलाफ अपनी जंग हार गया। सिरामिक उद्योग के लिए प्रसिद्ध थानगढ़ में एक गंभीर परिदृश्य देखने को मिलता है। शहर में 300 से 400 सिरेमिक इकाइयां हैं जो चमकती हुई रंगीन सैनिटरी वेयर का उत्पादन करती हैं। सिरामिक उद्योग में श्रमिकों को ग्लेज से उड़ने वाली सिलिका धूल के संपर्क में आना पड़ता है। यह व्यवसाय अकीक से अलग है, लेकिन रोग एक ही है। भरत भाई परमार कभी सिरामिक इकाई में काम करते थे, तब उन्हें सिलिकोसिस की बीमारी हुई। आज वह परिवार के 6 सदस्यों की परवरिश के लिए कोई काम नहीं कर सकते हैं। मालिकों ने उन्हें ग्लेज के कारण सिलिकोसिस होने की कोई जानकारी नहीं दी और जोखमों के बारे में जानकारी देने के लिए सरकार द्वारा कोई प्रयास नहीं किया गया। ના એવું કારખાનાની અંદર અમારે શું સાહેબ કે કારખાનાની અંદર કોઈ શેઠિયાએ કોઈ બી એમ નથી કીધું કે મોટા અમારેથી ઉપરી હોય માણસો એને અમને એમ નથી કીધું કે તમે આ ગલેજ કામ છે, આ ડસ્ટ ઉડે છે, તમને ભવિષ્યમાં નુકસાન કરશે. પછી અમારી કોઈ તપાસ માટે કોઈ માણસો આવ્યું સાહેબ, શેઠિયા લોકોએ કોઈ બોલાયા નથી ક્યાંય. પછી થોડોક ટાઈમ કામ કરી તો એકબીજાના અરસ વરસ ના પાડી દે એટલે અમે બીજા કારખાનામાં જુદી જુદી જગ્યાએ કામ કરવાનું હોય. તમે કેટલા કારખાનામાં કામ કર્યું? હું 5-6 કારખાનાની અંદર મેં કામ કર્યું.
સરકારી માણસોએ તમને કઈ માહિતી આપી? ના, કોઈ માહિતી આપી જ નથી. दिनेश भाई के पिता भी सिलिकोसिस से पीड़ित थे। हाँ, मारा पिताजी ज હતા. એમને શ્વાસની તકલીફ હતી. એમને મયુર શ્રીમુખમાં આ કામ કરતા અને ઘણા વર્ષોથી કામ કર્યા અને એમને શ્વાસની તકલીફ હતી અને પછી મારા કાકા હતા એમને એ જ કામ કરતા હતા, આ જ વસ્તુ, એ ગ્લેજ કામ. હાલમાં બીજા અત્યારે ઘણા છે કે જેને આને અસર છે, એની દવા ચાલુ છે. આપણે મહેન્દ્રભાઈ ખુશાલભાઈ કરી છે. वे सिलिकोसिस पीड़ितों की दूसरी पीढ़ी हैं और घर चलाने के लिए उनके परिवार के सभ्यों को उसी व्यवसाय को करना पड़ रहा है। આ શરીરનું કે આ મોલમાં જાય છે, આપણે મોલ આવે ને એમાં છોકરી એમાં જાય છે અડધો દિવસ અને ઘરના સિરામિકમાં જ જાય છે. આ રીતનું છે. તમારા ઘરના જે જાય છે એમને તકલીફ નહીં થાય? હવે તો અત્યારે તો કાંઈ દેખાતું નથી પણ હવે પછી થશે ખરું ને. હવે શું કરું સાહેબ આમાં? जब कोई कमाने वाला समय से पहले मर जाता है तो उसके परिवार पर अचानक घर चलाने की जिम्मेदारी आ जाती है। मित्तल ने अपने कॉलेज की शिक्षा पूरी की जब उसने अपने पिता को खो दिया। उसके पिता की मौत ने उसके सपने चकनाचूर कर दिए। उसका परिवार 1 लाख रुपए के कर्ज के साथ दिशाहीन हो गया। હજી એમના બધા પ્રસંગ મૂકીને વયા ગયા, ઘર ખાલી થઈ ગયું, બધું જિમ્મેદારી ભાઈ ઉપર આવી ગઈ અને પપ્પા જેમ કે પપ્પા જેવું તો ના થાય ને, ગમે તેવું હોય એમ કે ગમે એટલે સારી રીતના રાખે છે. બધી એમને શું કહેવાય ખોટ સારે છે પણ તોય તે એમની જેવું તો ના જ થાય ને. गुजरात के झालोद में सिलिकोसिस पीड़ित क्वार्ट्ज स्टोन क्रशिंग यूनिट में काम करते हैं। गोधरा और बालासिनोर में ऐसी कई इकाइयां हैं। गुजरात, मध्य प्रदेश और राजस्थान के सैकड़ों श्रमिक इन इकाइयों में काम करने के कारण सिलिकोसिस के शिकार हुए हैं। कमीला शादीशुदा थी और उसका जीवन अच्छा चल रहा था, लेकिन सिलिकोसिस का शिकार होने के बाद ससुराल वालों ने उसे घर से निकाल दिया और आज वह अपने पिता के घर पर रह रही है। We have also seen that if a person dies of silicosis, then his wife, a widow, would be kicked out of the house by the in-laws. We have also seen the orphans, the small children who have lost both their parents in silicosis. Then they are at the mercy of foster parents, and foster parents don't give them good treatment. So they also face stigma and discrimination. So at different levels, different people face this stigma and discrimination by the society. सुभाष ने अपने 3 भाइयों और 2 भाभी को सिलिकोसिस में खो दिया। उसकी माँ परिवार की दुर्दशा सुनाती है। 3 છોકરા ગુજરી ગયા. હા, એ આપણે મંગુ, પછી ભરત, પછી સૈલો. હા, એમાં યો માંદો એક ટળી ગયો. બાળકો એક આપણે જન્મ થાય ને 5 દાડાની છોરી મોટી કરી, એક ઇતરૂક મને વરહ નહીં પણ નાના હતા. પેલા મોટા ભરતના હે ને 2 હતા ને ગુજરી ગઈ. राजस्थान में सिरोही जिले की भी अपनी विशिष्टता है। सिरोही जिले के शिल्पकार सुंदर मंदिरों और देवी देवताओं की मूर्तियां बनाने के लिए जाने जाते हैं। जब शिल्पकार को सिलिकोसिस हो जाता है तब उनके मालिक और भगवान भी उन्हें नज़रअंदाज कर देते हैं। यह मजदूर के साथ किया गया एक क्रूर मजाक है। रमीला के सिर पर 5 बच्चों को खिलाने की जिम्मेदारी है, क्योंकि वह एक विधवा है। उसके पति की सिलिकोसिस से मृत्यु हो गई। मरने से पहले वह 4 साल तक बिस्तर पर रहा।
यह छोटी सी झोपड़ी ही एकमात्र रहने की जगह है और वह शायद ही 2 समय का भोजन प्रदान करने में सक्षम है। सिरोही जिले में सिलिकोसिस के 1000 से अधिक मरीज हैं। गंगाबाई के पति की सिलिकोसिस से मृत्यु हो गई है। उसके पास यह साबित करने के लिए कोई कागजात नहीं है कि उसका पति एक शिल्पकार के रूप में काम करता था। पत्रकारिता काम करता, पत्रकारिता काम करता करता मूर्तिया काम करता करता बीमार था यानी मैं सिलिकोसिस डायरी नहीं रही, मन ध्यान है ही नहीं रही सिलिकोसिस बीमारी में, तो बीमारी में पड़ गया। पैसा कारण मैं कोई करावी है नहीं, कागज बीजा डायरी करावी है नहीं, मैंने कौन पिया मले मैं काने माता सोरा मारो मोटा करवा सबने पैसा मले मन मलवा सही जी मैं काने माता मैं घर चलावो मारे बच्चा नैन का है जो को आधा जोर करवा मना पैसा देना है। गंगाबाई सिलिकोसिस से पीड़ित परिवार के लिए सरकार से सहायता प्राप्त करना चाहती है। उसका एक जवान बेटा है जिसकी जिम्मेदारी उस पर है, लेकिन उसे कोई मदद नहीं मिलेगी। सिलिकोसिस के रोगी कानूनी रूप से मुआवजे के हकदार हैं। कार्यस्थल में श्रमिकों की सुरक्षा और स्वास्थ्य की रक्षा के लिए कानून हैं, लेकिन वे केवल कागज पर हैं, लागू नहीं किए जाते। कुछ मामलों में सिलिकोसिस के कारण होने वाली मौतों को भी स्वीकार नहीं किया जाता है। अगर सिलिकोसिस का निदान किया जाता है तो सहायता मांगने की प्रक्रिया और कागजी कार्रवाई करना एक कठिन काम है। जब कोई जानकारी नहीं होती है और कोई मार्गदर्शक नहीं होता है तो सहायता प्राप्त करना मुश्किल हो जाता है। कई श्रमिकों को यह पता भी नहीं है कि सरकार सिलिकोसिस के लिए सहायता प्रदान करती है। कुछ संगठन हैं जो पीड़ितों की मदद करते हैं और पूरी स्थिति को बदलने की कोशिश कर रहे हैं। ऑक्यूपेशनल एंड एनवायरनमेंट हेल्थ नेटवर्क इंडिया ओहनी भारत में पीड़ितों, ट्रेड यूनियनों, स्वैच्छिक संगठनों और अन्य श्रमिक संगठनों का एक नेटवर्क है। सिलिकोसिस के मुद्दे पर ओहनी के सदस्य गुजरात, महाराष्ट्र, राजस्थान, मध्य प्रदेश, दिल्ली, पश्चिम बंगाल, कर्नाटक और तमिलनाडु में सक्रिय हैं। स्वैच्छिक संगठनों ने सिलिकोसिस से मरने वाले श्रमिकों के लिए राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग के पास शिकायतें दर्ज कराई हैं। शिकायतों पर कार्रवाई करते हुए NHRC ने निदान शिविरों का आयोजन किया, हवा में सिलिका को मापा, स्पॉट जांच समितियों को भेजा और रिपोर्टों के आधार पर आर्थिक राहत के लिए राज्य सरकार को सिफारिशें दी। गुजरात में पीपल्स ट्रेनिंग एंड रिसर्च सेंटर नामक एक संगठन खंबात के अकिक श्रमिकों के साथ काम करता है। पिछले 2 दशकों से संगठन इस घातक बीमारी के बारे में जागरूकता बढ़ाने और सरकारी नीतियों को बदलने तथा श्रमिकों की मदद करने के लिए काम कर रहा है। In last 20 years, because of our consistent efforts, Government of Gujarat Health Department has started diagnosis of silicosis at local level. Government of Gujarat came up with a scheme to pay relief of rupees 1 lakh to the victim families, and this whole industry was unorganized. So it has started moving from unorganized to organized sector slowly. संगठन के अथक प्रयासों के परिणाम स्वरूप कई प्रभावित परिवार को आज मदद मिली है और अब वे गरीबी से बाहर निकलकर अपने जीवन का मार्गदर्शन कर रहे हैं। मध्य प्रदेश में सिलिकोसिस के कारण 237 श्रमिकों की मृत्यु के संबंध में NHRC के समक्ष दर्ज शिकायत में आयोग ने गुजरात सरकार को 3 लाख रुपए का मुआवजा देने की सिफारिश की है। 2006 में सिलिकोसिस के खिलाफ सर्वोच्च न्यायालय में एक जनहित याचिका दायर की गई थी जो अभी भी लंबित है। कुछ राज्य सरकारों ने सिलिकोसिस पीड़ितों को आर्थिक सहायता प्रदान करने के लिए नीतिगत फैसले किए हैं।
In case of Rajasthan also, the Human Rights Commission recommended state government to pay compensation of rupees 3 lakhs. In Haryana, the policy is to pay rupees 5,000 per month to all those who are suffering from silicosis till they die. So you give them alternate employments, you give them monthly payments and so on. So government of Gujarat is yet to come up with this policy. गुजरात सरकार केवल मृत सिलिकोसिस रोगी के वारिसों को आर्थिक राहत प्रदान करती है, और वह भी केवल असंगठित क्षेत्र के अकीक श्रमिकों को। यदि सिलिकोसिस रोगियों को आर्थिक भुगतान किया जाता है तो कम से कम वे इलाज का खर्च उठा सकते हैं। मुकेश महालिया थानगढ़ में सिरामिक इकाइयों में काम कर रहे थे जब उन्हें सिलिकोसिस बीमारी हुई। उनके कई प्रयासों के बाद कामदार राज्य बीमा कानून के तहत विकलांगता का लाभ मिला। मुकेश भाई के प्रयास सफल हुए और आज उन्हें प्रति माह 4,500 रुपये का मुआवजा मिलता है। लेकिन पीड़ितों को लगता है कि उन्हें मिलने वाला मुआवजा उनके परिवारों को पालने के लिए पर्याप्त नहीं है। मेरे बच्चों के लिए मेरे को चिंता है। मेरे 3 बच्चे हैं, वो भी छोटे छोटे। एक तो पढ़ने के लिए जाता और दो तो घर पे ही रहते, क्योंकि वो छोटे हैं, पढ़ने लायक नहीं है, तो उसका खर्चा कौन दे। मेरे को 2 लाख मिले थे, पर उसमें से मेरे रोज़ महीने का 3,000 की तो दवा आती है, और मेरे बच्चों के लिए उससे क्या मेरे को फ़ायदा हुआ। तो क्या आर्थिक सहायता सिलिकोसिस के लिए एकमात्र समाधान है? इस बीमारी को रोकने के लिए कोई व्यवस्था क्यों नहीं है? आज के समय में सिलिकोसिस एक शर्मनाक घटना है। कई सालों से इस बीमारी से लड़ने के बावजूद यह नियंत्रण में नहीं है और मजदूर इसका शिकार बनते रहते हैं। सिलिकोसिस को अनदेखा करने से लेकर बीमारी को स्वीकार करने और सरकार द्वारा आर्थिक राहत प्रदान करने तक संगठन के प्रयासों ने आंदोलन को आगे बढ़ाया है। हाल ही में राजस्थान के मुख्यमंत्री ने सिलिकोसिस को रोकने के लिए अपने दृढ़ संकल्प की घोषणा की है। कई सालों के संघर्ष के बाद आज सिलिकोसिस के खिलाफ आवाजें जोर से और स्पष्ट रूप से सुनाई देती हैं। लेकिन क्या सरकार की ओर से किसी ठोस और स्थायी कार्यवाही के लिए आवाजें सुनी जाएंगी? यह प्रश्न आज भी उत्तर की प्रतीक्षा में है।